شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. محترم حاضرین، اس سے قبل جمعہ میں ایک سوال کیا گیا تھا کہ روزہ چھوڑنے والے کا کفارہ کیا ہے، اور ہم نے اس کا مختصر جواب بھی دیا تھا کہ روزہ چھوڑنے والے کی کئی حالتیں ہیں. پہلی حالت یہ ہے کہ اگر روزہ رکھنا اس آدمی پر فرض ہے، روزہ رکھنے پر قادر ہے، عاقل ہے، بالغ ہے، مسافر نہیں ہے، اور عورت ہے تو موانع صوم سے، حیض و نفاس سے پاک ہے، تو اس پر روزہ رکھنا فرض ہے. اگر کوئی جان بوجھ کر روزہ چھوڑ دیتا ہے تو ہم نے کہا کہ اس پر کوئی کفارہ تو نہیں ہے، البتہ وہ اللہ کی جناب میں توبہ و استغفار کرے، اللہ سے معافی مانگے، اور ساتھ ہی ساتھ اس روزے کی قضا کرے. لیکن اگر کوئی انسان بیماری کی وجہ سے روزہ چھوڑ دیتا ہے تو اس کی دو صورتیں ہیں. ایک وہ بیماری جس کے ٹھیک ہونے کی، شفا یاب ہونے کی امید ہے، مثلا ایک مہینہ، دو چار مہینہ، پانچ مہینہ بیمار آدمی ہے، رمضان میں بھی بیماری کی حالت میں ہے، تو ایسی صورت میں اس بیماری کی وجہ سے اگر روزہ چھوڑ دیتا ہے جس سے ٹھیک ہونے کی، شفا یاب ہونے کی امید ہے، تو ایسی صورت میں وہ روزہ جو چھوڑ رہا ہے، جتنے روزے اس کے چھوٹ گئے ہیں، اس کی بعد میں قضا کرنا اس پر واجب ہوگا. لیکن اگر ایسا آدمی جو دائمی مریض ہے، یعنی ایسی بیماری جو ٹھیک نہیں ہو سکتی، مثلا آج کل جیسے لوگ کہہ رہے ہیں شوگر ہے، اگر معمولی شوگر ہے تو ظاہر اس بات آدمی روزہ رکھ سکتا ہے، لیکن ہائی ایک دم ہے، اگر روزہ رکھے تو زیادہ نقصان ہو سکتا ہے، زیادہ مشقت میں پڑ سکتا ہے، زیادہ تکلیف لاحق ہو سکتی ہے، تو ایسی صورت میں وہ آدمی روزہ چھوڑ دے گا، لیکن ہر روزے کے بدلے میں فدیہ دینا، ایک مسکین کو کھانا کھلانا پیٹ بھر واجب ہوگا. اسی طریقے سے وہ بوڑھے مرد یا بوڑھی عورتیں جو بہت عمر دراز ہو چکی ہیں، اب روزہ رکھنے کی طاقت ان کے اندر ختم ہو چکی ہے، ان کا بھی یہی حکم ہے کہ وہ کیا ہے، ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائیں گی. ایک سوال یہ ہے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ لے کر دعا مانگ سکتے ہیں؟ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بے شمار دعاؤں کو نقل فرمایا ہے. آپ قرآن اٹھا کر دیکھیں گے، بے شمار دعائیں آپ کو ملیں گی. کسی دعا میں آپ دیکھیں کہ کسی طرح کا غیر اللہ کا وسیلہ پکڑ کر دعا کی گئی ہے یا نہیں. کوئی بھی دعا، سینکڑوں دعائیں ہیں قرآن مجید میں، انبیاء کی بھی دعائیں ہیں، نیک لوگوں کی بھی دعائیں ہیں، مومنین کی بھی دعائیں ہیں، کسی بھی دعا میں اللہ کے علاوہ کسی اور نبی کا، ولی کا، فرشتوں کا، یا اور کسی کا وسیلہ پکڑا گیا ہے؟ پورے قرآن میں دیکھ لیں، آپ کا جواب کیا ہوگا؟ نفی میں، نہیں ہے. کسی نے اللہ کے علاوہ دوسرے کا وسیلہ پکڑ کر دعا نہیں کی ہے. اگر غیر اللہ سے وسیلہ لینا جائز ہوتا تو ظاہر اس بات ہے مومنین اپنے اپنے قوم کی انبیاء جو تھے ان کا وسیلہ پکڑ کر دعا مانگتے، لیکن کبھی بھی کسی بھی، قرآن میں بھی نہیں کوئی دعا ہے، حدیث کے پورے ذخیرے کو چھان لیں آپ،
किसी भी सही हदीथ में अल्लाह के अलावा किसी और का वसीला पकड़ने की जरूरत नहीं है, किसी भी हदीस में अल्लाह के अलावा किसी और से वसीला पकड़ने का जिक्र भी नहीं है, क्योंकि अल्लाह खुद कहता है मैं अपने बंदों के शह रख से भी ज्यादा करीब हूं, अपने बंदों के दिलों के अंदर जो भेद छुपा है, जो राज है, जो इरादा है, जो सोचता है, उसको भी मैं जानता हूं। अल्लाह कहता है कि उजीबु दावत दाई इदा दानी, अल्लाह क्या कहता है, ऐ नबी मेरे बंदों से कह दो कि दुआ मुझसे करें, मैं उनके बहुत करीब हूं, फइन्नी करीब, मैं बहुत करीब हूं। आप जिस नबी का वसीला पकड़ रहे हैं ना, उस नबी से भी ज्यादा अल्लाह तुमसे करीब है। आप जिस फरिश्ते का वसीला पकड़ रहे हैं, उस फरिश्ते से भी ज्यादा अल्लाह उससे करीब है। जिस वली का, जिस नेक आदमी का वसीला आप पकड़ रहे हैं, उस वली और मुर्शिद से, पीर से भी ज्यादा अल्लाह उस बंदे से करीब है। तो जो सबसे ज्यादा करीब होता है उससे मदद मांगी जाती है, जो आपसे दूर है, आपके उन निगाह में भी आपको दिखता भी नहीं है, और खास तौर पर जो कब्र के नीचे दफन है, किससे दुआ मांगनी चाहिए बताइए, जो आपसे बहुत ज्यादा दूर है, है आपकी पुकार को भी नहीं सुन सकता है, आपकी आवाज भी वहां तक नहीं पहुंच सकती है, और अगर सुन भी ले तो आपकी पुकार का जवाब भी नहीं दे सकता है, आपकी दुआ कबूल भी नहीं सुन, आपकी दुआ भी नहीं सुन सकता है, तो आप उससे वसीला पकड़ेंगे जो आपसे शहे रख से भी ज्यादा आपके करीब है, है और हर चीज की मदद करने पर कादिर है, और हर एक की बातों को वो सुनता है, उससे आप वसीला पकड़ेंगे, उससे आप दुआ मांगेंगे कि जो दूर है, जो सुनता ही नहीं, किससे मांग, ये तो बेवकूफी की बात है भाई, ये नादानी की बात है, जहालत की बात है, आदमी के दीवाना होने की अलामत है कि एक आदमी इतना दूर है या कब्र के नीचे दफन है, आप हिंदुस्तान में बैठकर उसकी खबर मदीना में है, उसकी खबर फिलिस्तीन में है, उसकी खबर अजमेर शरीफ में है, उसकी खबर कहां है, फलां है, फलां जगह है, इतनी दूर है, वो अपनी मदद नहीं कर सकता बेचारा, आपकी मदद क्या करेगा, आप उससे वसीला क्यों पकड़ते हैं बताइए। तो इसका मतलब ये हुआ कि गैरुल्लाह से वसीला पकड़ना, चाहे वो अंबिया हो, औलिया हो, फरिश्ते हो, ये शिर्क है। दुआ ये खालिस इबादत है, अद्दुआ हुवल इबादा। इसमें आप मिसाल नहीं सकते, लोग क्या है दुनियावी मिसाल देते हैं, जो लोग गैरुल्लाह से वसीला पकड़ते हैं ना, वो दुनियावी मिसाल देते हैं, क्या मिसाल देते हैं कि भाई देखिए अगर आपको कलेक्टर से मिलना है, मंत्री से मिलना है, प्रधानमंत्री से मिलना है, आप डायरेक्ट नहीं मिल सकते हैं, आपको किसी का वसीला लेना पड़ेगा, पहले आप उससे बात करेंगे, वो आपको वहां ले जाएगा, फिर उस दूसरे का वसीला पकड़ना, वो वहां ले जाएगा, ऐसे ही अल्लाह नऊज़ु बिल्लाह हैं, एक कमजोर इंसान उस पर अल्लाह की जात को आप कयास कर रहे हैं कि जिस तरह दुनियावी बड़े आदमी से आपको राबता करना होता है तो किसी को वसीला बनाते हैं, बीच में कोई और आदमी होता है, उससे बात करते हैं, फिर वो वहां तक आपकी बात पहुंचाता है, अल्लाह को उस पर कयास करते हैं, हैं? कितनी बेगैरती की बात है, अल्लाह को इतना कमजोर समझ लिया लोगों ने, अल्लाह को इतना कमजोर लोगों ने समझ लिया है कि एक इंसान की तरह अल्लाह है, नऊद बिल्लाह। अल्लाह कहता है कि मुझसे डायरेक्ट मांगो, मैं सुन रहा हूं, तुम्हारी दुआओं को कबूल करता हूं, मैं डायरेक्ट अल्लाह से वसीला। यही तो अल्लाह की जात में और मखलूक में फर्क है, अल्लाह हर जगह है, अपने इल्म के हिसाब से, अपनी कुदरत के हिसाब से, अपनी कुदरत के हिसाब से, अपनी ताकत के हिसाब से हर जगह अल्लाह है, लेकिन जात के हिसाब से अल्लाह अर्श पर मुस्तवी है। अल्लाह तो ये कहता है कि इस दमी रुए जमीन पर अगर किसी दरख्त का एक पत्ता भी गिरता है तो अल्लाह उसको भी जानता है, उसको भी जानता है। दुनिया में कितने बल्कि गिनती नहीं है कितने दरख्त होंगे, अब एक दरख्त में कितने पत्ते होते हैं वो भी नहीं गिन सकते आप, एक पत्ता भी अगर टूट कर गिरता है अल्लाह उसको भी जानता, अल्लाह उसको भी देख रहा है। समंदर की तह में अगर कोई चीज हो, पहाड़ों के अंदर हो, सुरंगों में, अल्लाह उसको देख रहा है। आसमान की बुलंदी में हो तब भी अल्लाह उसको देख रहा है। जब अल्लाह इतना कादिर मुतलक है, अल्लाह सब कुछ देख रहा है, अल्लाह सब कुछ सुन रहा है, अल्लाह हर चीज के करने पर कादिर है, अल्लाह को कोई रोक नहीं सकता है, तो आखिर वसीला पकड़ने की क्या जरूरत है। अल्लाह जब हमको यहां से पुकार रहे हैं तब भी सुन रहा है, आप दूसरे मुल्क में जाके पुकारेंगे तब भी सुनेगा, हर जगह सुन रहा है अल्लाह।
तो वसीला पकड़ने की क्या जरूरत है? अगर अल्लाह नहीं सुनता तब वसीला पकड़ते, अल्लाह सुन रहा है तो वसीला पकड़ने की कोई जरूरत नहीं है। तो गैरुल्लाह से वसीला पकड़ना यह जायज नहीं, हराम और शिर्क है, शिर्क है। कोई वास्ता अल्लाह और बंदे के दरमियान नहीं होना चाहिए। डायरेक्ट आप अल्लाह से राबता करें, अल्लाह आपकी पुकार को सुन रहा है। लोग कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात नहीं हुए हैं, वो जिंदा हैं, क्या यह दुरुस्त है? हैं? भी मैं कुरान और हदीस से हटकर एक बात आपको बोलता हूं, सबसे ज्यादा मोहब्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किनको थी? हैं? जवाब क्या है आपका? हैं? सहाबा की, उम्महातुल मोमिनीन है थे आयशा, आपकी सबसे चहेती और प्यारी बीवी हैं, आप सबसे ज्यादा मोहब्बत करते। और जाहिर सी बात है उम्महातुल मोमिनीन भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा, फातिमा आपकी लखते जिगर, उनसे चहेती उन आपकी निगाह में कोई थी ही नहीं। आप अपनी बेटी से और आपकी बेटी आपसे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करती थी, हैं? और पूरे सहाबा को देख लीजिए, है चाहे अली हो या पूरे आले बैत के लोग हों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो घराने के लोग हैं और पूरे सहाबा, एक मामूली से सिर्फ आंख से इशारा कर देते तो सहाबा जान कुर्बान करने के लिए तैयार थे, इतनी मोहब्बत करते थे अपने माँ से, अपने बाप से, अपने बीवियों से, अपने बच्चों से, दुनिया की हर चीज से ज्यादा नबी से मोहब्बत करते थे। क्या आप ये सोच सकते हैं कि नबी से इतनी मोहब्बत सहाबा करते थे, आपके घर वाले, आपकी बेटियां, आपके रिश्तेदार, आपके चचा के बेटे, आपके चचा जितने लोग भी हैं, इतनी ज्यादा मोहब्बत करते थे माँ बाप से ज्यादा, बीवी बच्चों से ज्यादा? क्या नऊज़ बिल्लाह सहाबे किराम इतनी महबूब शख्सियत को ले जा करके क्या है गढ़ा खोद करके उनको दफन कर देंगे, ऊपर से मिट्टी डाल के चले आएंगे? नऊज़ बिल्लाह, कोई सोच सकता है? बोलो नहीं, कोई सोच सकता है ये बात? हैं? कोई सोच सकता है बात कि इतनी ज्यादा मोहब्बत करते थे, जान हथेलियों पर लेकर घूमते थे कि नबी का इशारा मिल जाए तो लुटा दूं, कुर्बान कर दूं अपनी जान। वो सहाबे किराम आपको गढ़ा खोद करके आप पर मिट्टी डाल के चले आएंगे? ये कोई सोच सकता है? जरा सोचो, जिसकी अक्ल खत्म हो चुकी हो वही इस तरह की बातें कर सकता मेरे भाई हो। अल्लाह खुद कहता है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन कबलिहि रुसुल, मोहम्मद सिर्फ एक रसूल है, इससे पहले भी बहुत सारे रसूल गुजर चुके हैं, वफात पा चुके हैं। अल्लाह ने कहा अफ इम्मात अव कुतिलन कलबतुम अला आकाबिकुम, अगर क्या ये नबी इंतकाल कर जाए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो जाए तो क्या तुम एड़ियों के बल पलट जाओगे, यानी ईमान से फिर जाओगे? इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन, अल्लाह कह रहा भी कोई नहीं, अल्लाह कह रहा, क्या कुरान झूठा है? नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह झूठा है। आप भी मरेंगे और ये लोग भी मरेंगे, आपका भी इंतकाल होगा, इन सब का भी इंतकाल होगा, अल्लाह कह रहा है, ये कोई दूसरा नहीं, अल्लाह कह रहा है। और क्या दलीलें दें भाई, कुरान में जगह जगह पर इसका जिक्र है। अल्लाह कहता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, है अल्लाह दूसरी दें कुल्लु मन अलैहा फान, हर चीज फना होगी। कौन सी आयत में है, कौन सी हदीस में? नहीं, नबी फना नहीं होंगे, नबी का इंतकाल नहीं होगा, कोई है इस तरह की हदीस? कुरान तो यह कह रहा है हर जितनी भी जानदार हो गैर जानदार हर चीज फना हो जाएगी, अल्लाह की जात सिर्फ बाकी रहने वाली। यह अल्लाह की खसूसियत है कि अल्लाह को कभी भी नऊज़ु बिल्लाह मौत नहीं आ सकती, ये अल्लाह की खसूसियत। मखलूक जितने भी हैं, चाहे वो फरिश्ते हो, चाहे वो जिन हो, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो कीड़े हो, मकूड़े हो, कोई भी चीज हो, हर एक को मौत आनी है, हर एक को। जो मखलूक है, जो इस दुनिया में आया हो, एक दिन उसको जाना है, ये कानून है अल्लाह का, ये अल्लाह का कानून। जो आया है, जो पैदा हुआ है, उसको मरना है। क्या नबी पैदा नहीं हुए? पैदा हुए, पैदा हुए, आपका इंतकाल भी हुआ। लिहाजा कोई बेगैरत ही आदमी होगा जो सहाबा के ताल्लुक से इस तरह का नजरिया रखे कि जिंदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले जाकर कब्र बना करके उसमें मिट्टी आपके ऊपर डालकर चले आए सहाबा किराम, बेगैरत आदमी होगा, उसको नबी से जरा सी भी मोहब्बत नहीं, इस्लाम से मोहब्बत नहीं है। ऐसे लोग ही इस तरह का नजरिया रख सकते हैं, वरना तफसील में जाने की जरूरत नहीं, बातें बहुत सारी हैं इसके मुताल्लिक। एक सवाल यह है, कोई भी शख्स अगर सहरी के वक्त नहीं उठ सकता, सहरी खत्म होने के बाद आंख खुली, तो ऐसी सूरत में क्या करें? पहली चीज तो देखिए,
सिहरी खाना, सिहरी कह रहा हूं, सहरी, सिहरी नहीं। सिहर का मतलब क्या होता है? जादू। हम सब लोग क्या कहते हैं? सिहरी सिहरी, हाँ, सीन के जेर के साथ। सिहरी नहीं भाई, सिहरी का मतलब क्या होता है? जादू। तो जादू थोड़ी ना कोई खाता है, हाँ? सीन के फतेह के साथ सहरी सहरी। तो सहरी खाना ये वाजिब नहीं है कि अगर कोई छोड़ दिया तो उसका रोजा सही नहीं होगा, वो गुनहगार होगा, ऐसा कोई मसला। अगर कोई सुन्नत के मुताबिक रात के आखिरी वक्त में, जैसा कि फजर के दर्स में हमने तफसील के साथ दो चार दिन इस मसले पर गुफ्तगू की है कि सहरी क्या है, सहरी कब खाना चाहिए, सहरी कैसी करनी चाहिए, किस वक्त करनी चाहिए और सहरी के फवाइद क्या हैं, सहरी की बरकतें क्या हैं, बिल्तफसील हमने एक एक दर्स में इस पर रोशनी डाली है। लिहाजा अगर कोई वक्त के अंदर सहरी नहीं कर सका, उठा वक्त खत्म हो गया, खलास वो नियत है, अगर रात में कर लिया तो ठीक है। लेकिन अगर वक्त खत्म होने के बाद, अगर वक्त खत्म हो गया और उसने नियत नहीं किया था तो उस दिन का रोजा ही उसका सही नहीं होगा। इन्नमल आमालु बिन्नियत, तमाम आमाल का दारो मदार किस पर है? नियत पर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? मन लम युजमिअ सियाम क़बल अल फज्र फला सियाम लह, जिसने फज्र से पहले यानी सुबह सादिक से पहले जिसने रोजे की नियत नहीं की उसका रोजा सही नहीं होगा। तो ये बात जान लें, अगर कोई रात में नियत करके पुख्ता इरादा करके सो गया, यानी उसके दिल में ये बात आई, उसके दिल में ये बात गुजरी कि कल भी रोजा रहना है, खलास यही नियत है, जुबान से कहने नहीं, दिल में इरादा पैदा हो गया वही नियत है। अगर दिल में इरादा पैदा हो गया था कि रोजा रखेंगे, सहरी नहीं कर सका, खलास वो रोजा रखे, वो पूरे दिन का रोजा रखे। लेकिन अगर वो नियत नहीं कर सका था और वक्त खत्म हो गया तो उस दिन का रोजा उसका सही नहीं होगा, बल्कि उस दिन के रोजे की कदा करना उस आदमी पर वाजिब होगी। खलास, एक सवाल यह है, क्या फातिहा खाना दुरुस्त है? अगर जायज नहीं है तो फिर उसमें कुरानी आयात ही तो पढ़ा जाता है भी, कहीं भी कुरानी आयात पढ़ दी जाए तो चीज जायज हो जाएगी क्या? वो इबादत हो जाएगी, वो सुन्नत हो जाएगी, है? बैतुल खला में कोई कुरान ही पढ़े भी, कुरान ही तो पढ़ रहे हैं, उसे क्या है? बैतुल खला में कोई बैठ के कुरान पढ़े भी, आप कुरान पढ़ने से रोक रहे हैं भी? हम कुरान पढ़ने से नहीं रोक रहे हैं, कुरान पढ़ने से नहीं रोक रहे हैं, बल्कि कुरान को पढ़कर खाने पर फूंकने से हम मना कर रहे हैं। आप सूरह फातिहा दिन में 1,00,000,000 मरतबा पढ़िए, कोई मसला नहीं, पढ़िए, शौक से पढ़िए, आपको सवाब मिलेगा, जितना आप पढ़ेंगे उतना सवाब मिलेगा। लेकिन कुरान पढ़कर, फातिहा पढ़कर खाने पर फूंकना, यह मसला है, इससे हम मना कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना नहीं खाया, आपने सहाबा को अपने दस्तरखान पर नहीं बिठाया, आप सहाबा के दस्तरखान पर नहीं बैठे, बैठे सलफ़े सालहीन कभी खाना नहीं खाते थे, खाते थे, लेकिन कभी फातिहा पढ़ा है? सूरह फातिहा पढ़कर अपने खाने में या उनके खाने में फूंका है? कोई दलील हो तो लाओ। तो हम सूरह फातिहा या कुरान पढ़कर खाने पर फूंकने से मना कर रहे हैं, कुरान पढ़ने से, सूरह फातिहा पढ़ने से मना नहीं कर रहे हैं, और ऐसा खाना दुरुस्त नहीं है क्योंकि ये बिदात है भाई, और बिदात का खाना जायज नहीं है, समझ रहे हैं? तो कुरान पढ़ने से कोई नहीं मना कर रहा है, ये बात याद रखें। वो यही आवाम को धोखा क्या देते हैं, देखो ये लोग कुरान पढ़ने से रोकते हैं, कुरान पढ़ने से कौन रोक रहा है, फूंकने से हम रोक रहे हैं, कुरान पढ़कर फूंकने से। कुरान इसलिए नाजिल नहीं हुआ कि आप कुरान पढ़कर खाने पर फूंकें, आप कुरान पढ़ें, कुरान सुने और कुरान के मुताबिक अमल करें, कुरान इसलिए नाजिल हुआ है, फूंकने के लिए नाजिल नहीं हुआ है। खलास, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया की इमामत करवाई जबकि आप आखिरी पैगंबर हैं, उसकी वजाहत करें। ठीक है, शायद साहिल यह कहना चाह रहा हो कि जब सारे अंबिया की वफात हो गई है तो कैसे आपने इमामत करवा दी, हैं? यही मसला है। ठीक है, कयामत का जब दिन होगा हम लोग कहाँ होंगे? कब्र में सड़ गए होंगे, गल गए होंगे, है कि नहीं? अल्लाह फिर से सबको उठाएगा कि नहीं उठाएगा? सबको उठाएगा, इस बात पर ईमान है?
अगर किसी का ईमान नहीं हो काफिर है, इसमें कोई इख्तलाफ किसी आलिम का नहीं। अगर किसी आदमी का इस बात पर ईमान नहीं है कि हम जब मर जाएंगे, सड़ जाएंगे, गल जाएंगे, हमारा वजूद खत्म हो जाएगा, अल्लाह क़यामत के दिन फिर से सबको उठाएगा, सबको जमा करेगा, फिर सबको जिस्म मिलेगा, अल्लाह उठाएगा। तो आखिर जब हमको अल्लाह जिंदा कर सकता है तो अंबिया को क्यों नहीं जिंदा कर सकता है? अंबिया को जिस्म क्यों नहीं दे सकता है? हैं? अल्लाह पर ये कोई चीज बईद है क्या? अल्लाह की कुदरत पर शक है? अल्लाह की शान तो यह है, कह दे कौन हो जा फयकून, तो चीज हो जाती। सिर्फ अल्लाह के कहने की दे रहा हो जा, हो जाती है। समझ रहे हैं बात को? तो अल्लाह की कुदरत की इसमें दलील है। आपको हमारा ईमान तो और बढ़ जाना चाहिए कि देखिए अल्लाह कितना कादिर मुतलक है कि अंबिया जो वफात पा चुके थे उनको भी जिंदा कर दिया और नबी के पीछे खड़ा कर दिया उनको। ये तो अल्लाह की शान है भाई, ये अल्लाह की कुदरत की दलील है, है? तो अल्लाह हो सकता है जिंदा किया हो, या हो सकता है रूहें उनकी हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन इस पर हमारा ईमान है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसरा के वक्त बैतुल मुकद्दस के अंदर सारे अंबिया की इमामत कराई है। जिसम और रूह के साथ भी हो सकता है, सिर्फ रूह के साथ भी हो सकता है। अल्लाह की जात पर कोई चीज बईद नहीं है। अल्लाह मुर्दों को जिंदा जिस तरह क्यामत के दिन करेगा, क्यामत से भी पहले कर सकता है। उज़ैर अलैहि सलात व सलाम को 100 साल अल्लाह ने मौत दे दी कि नहीं? फअमातहुल्लाहु मिआत आमिन, 100 साल अल्लाह ने, उज़ैर नबी हैं, मौत दे दी, थुम्मा बअथा, 100 साल फिर जिंदा कर दिया। और उनके सामने अल्लाह का वंदुर इलल इज़ामि कैफ नुन्शिज़ुहा थुम्मा नक्सुहा लहमा, अपने गधे की तरफ देखो उज़ैर, हम कैसे उसकी हड्डियों को इकट्ठा कर रहे हैं, हड्डियां जोड़ रहे हैं, थुम्मा नक्सुहा लहमा, फिर उस पर गोश्त चढ़ा रहे हैं। उज़ैर अलैहिस्सलाम अपनी आंखों से देख रहे हैं, अपनी आंखों से देख रहे हैं। कई वाकयात हुए इस तरह। बनी इसराइल का वाकया अभी कल हमने जिक्र किया भाई, मुर्दा हो गया, किसी ने जबा कर दिया, इल्जाम दूसरों पर लगा दिया। अल्लाह ने कहा ठीक है, एक गाय लाओ, गाय को जबा करो, उसका टुकड़ा मुर्दे को टच करो, टच किया फौरन मुर्दा जिंदा हो गया, बोल दिया फला मेरा कातिल फला है, मेरा चचा ही है। बेशुमार इस तरह के वाकयात हैं, कई वाकयात हैं। असाबे कहब को देख लो आप, अल्लाह हर चीज पर कादिर है भी। अल्लाह की कुदरत में किसी को शक नहीं करना चाहिए। अल्लाह इस दुनिया में इस तरह के कई करिश्मे दिखा चुका है, कई मोजिजात दिखा चुका है कि उनको इंतकाल कर देने के बाद, मौत देने के बाद फिर जिंदा किया है। कई वाकयात हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मुझे तो यकीन है, ईमान है कि अल्लाह तो जिंदा करेगा मुर्दों को, लेकिन मुझे दिखा दे अल्लाह ताकि मेरे दिल को सुकून मिल जाए। अल्लाह ने कहा ठीक है, फखुद और बात मिन तैर, 4 चिड़िया लो, फखुद मिन तैर फसरहुन इलैक, और उसके टुकड़े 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 कर डालो, सौ के टुकड़े टुकड़े कर डालो 4 परिंदों के। हाँ, एक टुकड़े वहां ले जाओ उस पहाड़ पे, एक उस पहाड़ पे, एक उस पहाड़ पे, एक उस पहाड़ पे, सब रख दो इधर उधर ले जा करके। ثم ادعوهن يا تينا كسايا, फिर उसको बुलाओ चिड़ियों को, तुम्हारे पास दौड़ती हुई चले आएंगे। अल्लाह ने सामने दिखाया मोजिजा इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, सारे परिंदे गोश्त बोटियां उनकी जुड़ गई, जिंदा हो गई, उड़ते हुए चली आई। ये सब कुरानी वाकयात हैं भाई, कुरान तो झूठा नहीं हो सकता ना। आप हदीस में शक कर सकते हैं, लेकिन कुरान में तो शक करें तो काफिर हो जाते भाई, सीधा इस्लाम से गए। तो ये सारे हैं मौजजात अल्लाह ने दुनिया में, इस दुनिया में दिखाए हैं, और इस पर हमारा यकीन है, ईमान है कि अल्लाह क़यामत के दिन सारे लोग, चाहे अंबिया हों, चाहे वो जिन्नात हों, चाहे इंसान हों, सबको जिंदा करेगा। जानवरों तक को अल्लाह इकट्ठा करेगा, बदला दिलाएगा एक दूसरे का। तो आज के दौर में अंबिया को जिंदा करना कोई बईद बात नहीं है अल्लाह की जात से। खलास।